बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली। आई होप आप सब खैरियत से हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो बज के कितने 8:35 ना, 8:35 शाम के हो गए। तो मैं अब तक क्लास में बैठी हूँ। तो ये है तनिष ये मेरा 5th स्टैंडर्ड का स्टूडेंट है और ये अब तक है। इसके पेरेंट अभी से लेने आएंगे तो अकेला मम्मी की याद आती है ना इसलिए मैं इसके पास बैठ गई आकर। वैसे मैं घर पर गई, नमाज ईशा की अदा की और फिर से तनिष के पास आई। तनिष से कह रही, तनिष हमारे साथ खाना खाओगे? नो, क्यों? अच्छा ठीक है। चॉकलेट खाई? आपा ने दी थी चॉकलेट, नहीं खाई? क्यों? घर पे खाओगे? अच्छा ठीक है। सो आप लोगों के साथ आज एक मैं अच्छी बात शेयर कर रही हूँ। सो जब हमें छींक आती है ना, स्नीजिंग अच्छी करते हैं तो छींक आती है तो उस वक्त में अल्हम्दुलिल्लाह कहा करो। और जो सुनने वाला जो भी पर्सन होता है हमारे सामने, उस वक्त में उन लोगों ने या रहमतुल्लाह पढ़ना है। ठीक है। तो अच्छी बात शेयर करना सदका ज़रिया होता है। तो मैं आप लोगों के साथ शेयर की हूँ। ठीक है। तो आज की मेरी अच्छी बात आपको कैसी लगी ज़रूर बताना। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। अपना खूब ख्याल रखना। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।